الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على محمد الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سورة بقرة ہم پڑھ رہے ہیں تو ہم شروع کرتے ہیں اپنے 158 آیت سے، جس میں کہ اللہ تعالی نے یہ بتا دیا ہے کہ حضرت ابراہیم کے بیٹے حضرت اسماعیل کی اولاد یعنی ذریت ابراہیم کی ایک بڑی شاخ یعنی بنی اسماعیل میں سے امت مسلمہ کی تاسیس کی جا رہی ہے، اس کو اسٹیبلش کیا جا رہا ہے، اس کی بنیاد کا اعلان کیا جا رہا ہے. یہ اس چیپٹر کی آخری آیات ہے. تو دیکھتے ہیں اس میں کیا بات کہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہا بیت الحرام ہی کی طرح صفا مروہ کی بھی حقیقت ہے. صفا مروہ کی حقیقت بھی ان یہودیوں نے ہمیشہ چھپانے کی کوشش کی. تو یہاں پر بتایا کہ جس طرح بیت الحرام کے حوالے سے یہ بہت ساری غلط باتیں پیش کرتے تھے، بہت غلط بیانات دیتے تھے، اسی طریقے سے صفا مروہ کے حوالے سے بھی بہت ساری باتیں چھپاتے اور بہت ساری باتیں گھڑ کے پیش کرتے تھے. بتایا لہٰذا تحویل قبلہ کے اس موقع پر یہ بات بھی واضح ہونی چاہیے کہ صفا اور مروہ یقیناً اللہ کے شاعر ہیں. شاعر ہوتے ہیں علامات، کسی حقیقت کا جو شعور ہے نا اس کو ایک نشان کے طور پر اپنے مقرر کر دیا جائے اور پھر وہ حقیقت اس نشان کے بدولت آپ کے ذہن میں بار بار ریوائز ہوتی رہے. یعنی چنانچہ وہ لوگ جو اس گھر کا حج یا عمرہ کرنے کے لیے آئیں، ان پر کوئی حج نہیں کہ وہ ان دونوں کا طواف بھی کر لیں، بلکہ یہ ایک نیکی کا کام ہے. یہ انہوں نے یہ جو یہود تھے نا یہ صفا مروہ کا طواف نہیں کرتے تھے، تو اس لیے یہاں پر ان کو باقاعدہ کیٹیگوریکلی بتا دیا گیا کہ اس میں کوئی حج نہیں کہ وہ ان دونوں کا طواف کریں، اور یہ ساتھ ہی بتایا کہ یہ ایک نیکی کا کام ہے. تو کہا اور جس نے اپنے شوق سے نیکی کا کام کیا اللہ اسے قبول کرنے والا ہے. تو کہا وہ ساری حقیقتیں جو ہے نا وہ اس سے پوری طرح باخبر ہے. اس معاملے میں جو حقائق ہم نے نازل کیے اور جو ہدایات بھیجی ہیں یعنی پرانے صحیفوں میں جو ہدایات، اسے جو لوگ چھپاتے ہیں اس کے باوجود کہ ان لوگوں کے لیے اپنی کتاب یعنی تورات میں ہم نے اسے کھول کھول کر بیان کر دیا تھا، یقیناً وہی ہیں جن پر اللہ لعنت کرتا ہے اور لعنت کرنے والے بھی جن پر لعنت کرتے ہیں. یعنی بتا جو توبہ کریں اور اپنے اس طرز عمل میں اصلاح کر لیں اور جو کچھ چھپاتے تھے اسے صاف صاف بیان کر دیں، تو ان کی توبہ میں اپنی شفقت سے قبول کر لوں گا. اور حقیقت یہ ہے کہ میں بڑا توبہ قبول کرنے والا ہوں، میری شفقت ابدی ہے. یہ نا بڑی امپورٹنٹ آیات ہیں اس لحاظ سے کہ اس میں جو بات ذہن میں رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ توبہ قبول اللہ کیسے کرتے ہیں. توبہ کو قبول کرنے کے لیے یہ لازمی ہے کہ جو بھی توبہ کرے نا پھر وہ اپنے طرز عمل کی اصلاح کرے کہ توبہ میں اپنی شفقت سے قبول کر لوں گا اور حقیقت یہ ہے کہ میں بڑا توبہ قبول کرنے والا ہوں، میری شفقت ابدی ہے. اس کے بعد فرمایا اس کے برخلاف یعنی جو توبہ کرتا ہے اور اس کو قبول میں کر لیتا ہوں، جو توبہ نہیں کر رہا اور وہ کیے چلا جا رہا ہے اور اپنی غلطی پہ اصرار کر رہا ہے، اصرار بھی کر رہا ہے، تکبر بھی کر رہا ہے، استکبار بھی کر رہا ہے، اطمینان بھی کر رہا ہے یعنی حق کو چھپا پی رہا ہے، یہ سارے کچھ کر رہا ہے. تو کہا کہ یہ کیا کریں اس کے برخلاف، یعنی جو توبہ کر کے اور اصلاح کرتے ہیں اس کے برخلاف، جو اپنے انکار پر قائم رہے اور مرے تو اسی طرح منکر تھے، یقیناً وہی ہیں جن پر اللہ اور اس کے فرشتوں اور سب لوگوں کی لعنت ہے. اس میں ہمیشہ رہیں گے، نہ ان کی سزا میں کمی کی جائے گی نہ انہیں کوئی مہلت ہی دی جائے گی. یہ وہ عذاب ہوگا آخر میں جس کا وہ سامنا کریں گے. یہاں تک ہماری
ये खत्म हो गई, जो पहला दूसरा बाब है। वो कंप्लीट हो गया। अब तीसरा बाब शुरू हो रहा है जिसमें अब बाकायदा तौर पर मिल्लते इब्राहिमी जो है, उम्मते इब्राहिमी, उसकी तजदीद की करके, यानी दोबारा उसको नया करना, उसकी आया करना, उसको बहाल करना, उसमें जान डालना, उसमें तकवीयत पैदा करना जो कि खराब कर दी गई थी, उसकी तजदीद करके, तो जैसे ट्रीटी को रिन्यू करते हैं ना, उस तरह करके, तो अल्लाह ताला ने अहकामात देने शुरू किए। तो ये फसले सोयम जो है ये शुरू हुई, तो हम देखते हैं किसने क्या कहा। फरमाया, ईमान वालों, इन्हें फैसला करने दो, यानी ये जो कुछ कर रहे हैं ना, इनको इनके हाल पे छोड़ दो, ये ठीक जगह पे ही नहीं खड़े, तो इनको इनसे कता नजर करके तुम ये हकीकत अब अच्छी तरह समझ लो, यानी कौन, नई उम्मत जो कि इमामत के मनसब पे फायज हुई है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम जो ईमान लेके आए हैं, उनको अब मुखातिब किया जा रहा है। तुम्हारा इला एक ही इला है, इला है इला इसके मैंने सिवा कोई इला नहीं, वो सरासर रहमत है, उसकी शफकत अबदी है। फिर अल्लाह ताला ने अपने बारे में तौहीद के हवाले से मुतनब्बे करते हुए अपनी लोगों को, अपने पे ईमान लाने वाले, शिर्क से अपने आप को अलहदा करने वाले नई उम्मत के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर्स को ये बात बताई जा रही है कि वो सरासर रहमत है, उसकी शफकत अबदी है। और फरमाया, इसमें शुबा नहीं कि आसमान और जमीन बनाने में और शब रोज के बदल कर आने में और लोगों के लिए दरिया में नफा की चीजें लेकर चलती हुई कश्तियों में और उस पानी में जो अल्लाह ने आसमान से उतारा है, फिर उससे मुर्दा जमीन को जिंदा किया है और उसने हर किस्म के जानदार फैलाए हैं और हवाओं के फेरने में और आसमान और जमीन के दरमियान हुक्म के ताबे बादलों में, इस हकीकत को समझने के लिए बहुत सी निशानियां हैं उनके लिए जो अपनी अकल से काम लेते हैं। सुभान अल्लाह, बड़ी खूबसूरत बात है जो अल्लाह ने बताई। लेकिन ये सारी निशानियां क्या कहा, कहा कि ये उनके लिए जो अपनी अकल इस्तेमाल करते हैं, जो अकल इस्तेमाल नहीं करेंगे ना, उनके सामने बस एक सुबह हुई है और शाम हुई है, कोई बात नहीं है, तो होती रहती है। उनके लिए जो दरिया में जो मछलियां निकलती हैं और वहां से सीपियों में से मूंगे भी निकलते हैं, ये एक आम सी बात होगी, लेकिन अगर कोई गौर करता है, कोई समझना चाहता है, तो उसके लिए इसमें बड़ी सारी निशानियां हैं जिससे वो तौहीद तक पहुंचता है, खुदा तक पहुंचता है और अपने इंसान होने की जो अजमत उसके अंदर अल्लाह ने रखी है उस तक पहुंचता है। तो फरमाया कि उनके लिए जो अपनी अकल से काम लेते हैं, ये उनके लिए निशानियां हैं। फिर उसके बाद फरमाया, और जमीन और आसमान की इन निशानियों के बावजूद लोगों में ऐसे भी हैं जो औरों को अल्लाह के बराबर ठहराते हैं, यानी इजहारे ताजुब है ये जिस तरीके से बात की जा रही है, उसमें कहा यह जा रहा है कि इतना कुछ है, यानी ये हमाकत की गुंजाइश नहीं है कि इंसान अगर अपने आप को उसने आदी बनाया हुआ गौर करने का, समझने का, सोचने का, अपनी अकल जो अल्लाह ताला ने उसको दे के भेजी है उसको इस्तेमाल करने का उसने आदत डाली हुई है, तो फिर ये हमाकत की गुंजाइश नहीं। लेकिन ताजुब है कि लोग ऐसा करते हैं, तो वो अल्लाह के बराबर औरों को हमसर ठहराते हैं, वो उनसे उसी तरह मोहब्बत करते हैं जिस तरह अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, दरअसल हालांकि ईमान वालों को तो सबसे बढ़कर अपने अल्लाह से मोहब्बत होती है। और अगर ये जालिम उस वक्त को देखे जब ये अजाब देखें, ये तो वो इन पर हकीकत वाजे हो जाएगी कि जोर और इख्तियार सब अल्लाह का है और ये इस तरह के लोगों को अल्लाह बड़ा ही सख्त अजाब देने वाला है, जो कि ये जानते हैं कि अल्लाह के साथ किसी को हमसर नहीं बनाना, वो इला है, वो वाहिद है, वो यकता है, ये गाना है, उसकी तरह का कोई नहीं है, उसके हमसर किसी को ठहराना नहीं है। जब आप ऐसा करेंगे तो फिर आप शिर्क कर रहे हैं और जब आप शिर्क करेंगे तो फिर आप अल्लाह की लानत के मुस्तहिक हो गए। तो फरमाया कि जोर और इख्तियार सब अल्लाह का है और ये इस तरह के लोगों को बड़ा सख्त अजाब देने वाला है।
फिर उसके बाद बताया उस वक्त जब वो लोग जिनकी पैरवी की गई अपने पैरों से बेताल्लुकी जाहिर कर देंगे और अजाब से दुचार होंगे और उनके ताल्लुकात यानी जो वो वसीले बनाया करते थे या कलम टूट जाएंगे और उनके पैरों कहेंगे कि ऐ काश हमें एक मरतबा फिर दुनिया में जाने का मौका मिले तो हम भी इनसे उसी तरह बेताल्लुकी जाहिर करेंगे जिस तरह उन्होंने हमसे बेताल्लुकी जाहिर की। यूं ये बात अल्लाह हमें उनके अमाल उन्हें हसरत बना के दिखाएगा और दोजख से निकलने के लिए वो कोई राह नहीं पाएंगे। ये बड़ी खौफनाक सी सूरत हाल है कि उस वक्त वो सोचेंगे कि हमने जो कुर्बानियां दी, हमने जो वफादारियां की अपने पीर साहब से, हमने जो जिसको बुद्ध को हमने खुदा बना लिया, वो सारे जो हैं वो सारे रायगां गए। तो उस वक्त वो सोचेंगे तो उन्हें बहुत हसरत होगी और वो हसरत का मंजर नाकाबले बयान है। उसमें जो दर्द और तकलीफ और दुख छुपा हुआ है उसको हम इस वक्त अगर गौर करें और अपने लिए हम अपनी जिंदगी पे इसको अप्लाई करें तो शायद यहाँ पे तो हमारे लिए कोई बात बन जाए। वहां जाके फिर इसके बारे में कहा है कि ये हसरत बड़ी खौफनाक होगी और वो दोजख से निकलने के लिए कोई राह नहीं पा सकेंगे। फिर फरमाया लोगो अपने इन्हीं पेशवाओं के पैदा किए हुए तोहमात के तहत तुमने जो हलाल और हराम ठहराए हैं उनकी कोई हकीकत नहीं की है। और यानी बताया कि क्या कहा है कि ये जो तुम लोगों ने तोहमात के जरिए हलाल और हराम कराया ना इसकी कोई हकीकत नहीं। जमीन की चीजों में से जो हलाल और तैयब हैं उन्हें खाओ और शैतान के कदम पर कदम ब कदम ना चलो। तो वो यही करेगा कि तुम्हें बुराई और बेहयाई की तरगीब दे और उसकी तरगीब दे कि तुम वो बातें अल्लाह के नाम लगाओ जो तुम नहीं जानते, यानी जिसका तुम्हें शऊर नहीं वो तुम कह दो ये तो अल्लाह ने कही है, चलो जी हम ये कर लेते हैं। जिसका तुम्हें शऊर नहीं कि ये इससे अल्लाह ने मना नहीं किया हुआ उससे आप अपनी मर्जी से उसको मना करते हैं। तो ये इसकी तरफ कौन आपको लेके जा रहा है? शैतान लेके जा रहा है झूठी मनगढ़ंत बातों की तरफ। तो कहा और जब इन्हें दावत दी जाती है कि अपनी इन बातों को छोड़कर उन चीजों की पैरवी करो जो अल्लाह ने उतारी है तो कहते हैं कि हम तो उसी राह पर चलेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादों को चलते पाया। तो कहा क्या उस सूरत में भी कि अगर आपके बाप दादों ने ना अपनी अकल से काम लिया हो और ना राह हिदायत पाई हो? तो कहा यानी और हकीकत यह है कि ये लोग जिन्होंने अल्लाह के बताए हुए तरीके पर चलने से इस तरह इनकार कर दिया है इनकी तमसील ऐसे है जैसे कोई शख्स उन चीजों को पुकारे जो पुकारने और चिल्लाने के सिवा कुछ नहीं सुनती हो। ये तमसील जो है ना ये भेड़ बकरियों के गल्ले की है। जब गल्लाबान भेड़ बकरियों को लेके चल रहा होता है ना तो वो एक आवाज निकालता है, उसकी आवाज सुन के वो भेड़ बकरियां जो है वो चल पड़ती हैं एक तरफ। वो उसके बाद ये नहीं सोचती कि ये इसने जो आवाज निकाली है इस आवाज के बाद उसने क्या हुक्म दिया है, क्या बात की है, किस तरह से हमें चलना है, कैसे हमने एक्ट करना है, किस तरफ खाना है, किस तरफ खाना नहीं है, ये कोई चीज उनको नहीं पता होती। वो एक बस आवाज सुनते हैं और उसके पीछे चल पड़ते हैं। तो कहा कि ये जो लोग हैं ना जो इस तरह की बातें करते हैं ये उस भेड़ बकरियों के गले की तरह है। तो ये इनको इनके लिए कहा कि ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, इसलिए कुछ नहीं समझते, यानी अकली और रूहानी खसूसियात से ये महरूम हैं। तो फिर अल्लाह ताला आगे बता रहे हैं ईमान वालों ये अगर अपनी इन बिदातों को नहीं छोड़ेंगे तो इन्हें इनके हाल पर छोड़ दो और जो पाकीज़ा चीजें हमने तुम्हें अता फरमाई हैं उन्हें बगैर तरद्दुद के खाओ और अल्लाह ही के शुक्रगुजार बनो अगर तुम उसकी परस्तिश करने वाले हो यानी उसकी इबादत करने वाले हो। उसने तुम्हारे लिए सिर्फ मुर्दार और खून और सूअर का गोश्त और गैर अल्लाह के नाम का ज़बीहा हराम ठहराया है। और फिर कहा इस पर भी जो मजबूर हो जाए उस तरह के ना चाहने वाला हो ना हद से बढ़ने वाला हो तो उस पर कोई गुनाह नहीं, अल्लाह यकीनन बख्शने वाला है, वो सरासर रहमत है। और फिर बताया कि इसके अलावा कहा कि ये जो इंसान इंसान जानवर खाता है ज़बह करके तो उसके अंदर खून भी तो होता है ना, तो वो जो लगा हुआ खून है वो हम खा लेते हैं ना। तो कहा कि क्या
खून भी इस्तेमाल किया जा सकता है खाने पीने के लिए, तो अल्लाह ने रोक दिया, कहा नहीं। तो चार चीजें अल्लाह ताला ने बाकायदा वाजे कर दी जिसमें इंसान की अकल ठोकर खा सकती थी, बाकी जो फितरत के अंदर हमारे मौजूद है उसकी तरफ मुतवज्जे होने के लिए अल्लाह ताला ने हमें बताया, लेकिन ये चार चीजें जिसमें अकल ठोकर खा सकती थी उसको अल्लाह ताला ने वाजे तौर पर बयान कर दिया और कहा कि फिर भी ये सारी बात बता के भी ना कहा कि अगर कोई मजबूर हो जाए ना, किसी के पास खाने की चीज कुछ भी नहीं है और वो बड़ा तंग है, तो उस पर भी अगर वो ये खा लेता है थोड़ा सा, तो अल्लाह उस पर उसका मुआवजा नहीं करेगा। वो रहीम है ना, वो रहमान है, उसने फिर आपको रास्ता बताया, लेकिन साथ ही कहा कि देख लो समझ लो, मैं तुम्हें बता रहा हूं, तुम्हें हिदायत दे रहा हूं, अहकामात दे रहा हूं, और मेरे हुक्म मानने में ही तुम्हारी भलाई है।